हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि जब भी आप लोग यहाँ पर कॉल में बात करते हैं और कॉल में बात करते टाइम अगर आप लोग अपने मोबाइल में स्पीकर ऑन कर देते हैं, तो उसके बाद दोस्तों जैसे ही आप लोग स्पीकर ऑन करते हैं तो आपके मोबाइल में आवाज़ नहीं आती है। तो इस प्रॉब्लम को आप यहाँ पर कैसे ठीक करेंगे तो इसके बारे में मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों ये प्रॉब्लम जो है बहुत जने को आ रहा था कि जैसे ही स्पीकर ऑन करते हैं कॉल करते टाइम तो जो आवाज़ है वो बंद हो जाता है। तो बेसिकली ये जो प्रॉब्लम है ना वो ज़्यादातर पुराने फ़ोन्स में देखने को मिल रहा है। जो लोग यहाँ पर बहुत पुराना फ़ोन यूज़ कर रहे हैं, 5 से 6 साल हो चुका है और उसी फ़ोन को यूज़ करते हैं तो उसमें आपको ये प्रॉब्लम आता है। तो सबसे पहले ना आप लोगों को क्या करना है कि आपको अपने मोबाइल में सॉफ्टवेयर अपडेट को चेक कर लेना है अपने मोबाइल में। और अगर आपके मोबाइल पर सॉफ्टवेयर अपडेट आ गया है तो आप लोग यहाँ पर सिंपल सा उसको अपडेट कर लीजिए, सॉफ्टवेयर अपडेट कर लीजिए अपने फ़ोन में। तब उसके बाद यहाँ पर ये जो प्रॉब्लम है वो ठीक हो जाएगा। बट दोस्तों अगर फिर भी प्रॉब्लम आता है तो उस कंडीशन में आपको यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पर आपको अपने मोबाइल के सेटिंग को ओपन करना है और उसके बाद यहाँ पर आपको एप्लीकेशन में जाना है और ऑल एप्लीकेशन में क्लिक करिए। उसके बाद यहाँ पर आपको सर्च बार में क्लिक करना है और यहाँ पे आपको फ़ोन लिखना है। फ़ोन लिखने के बाद दोस्तों आप लोग यहाँ पर इसको ओपन करिए। उसके बाद यहाँ पर आपको नीचे आना है और नीचे आने के बाद यहाँ पर आपको ये जो फ़ोन एप्लीकेशन है ना ये आपके फ़ोन का फ़ोन डायलर है, ठीक है। तो आप लोग यहाँ पर इसको ओपन करिए और यहाँ पे आपको स्टोरेज एंड कैचे में जाना है और यहाँ से आपको सभी जो क्लियर कैचे है उसको क्लियर कैचे कर लेना है, ठीक है। तो क्लियर कैचे वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करके इसको आपको क्लियर कैचे कर लेना है। तो इससे क्या होगा कि आपके फ़ोन में जो ये फ़ोन डायलर है उसमें पूरा रीसेट हो जाएगा। तो अगर आपने गलती से कोई सेटिंग किया होगा जिसके वजह से आपको ये प्रॉब्लम आ रहा है तो वो सेटिंग रीसेट हो जाएगी और आपको कोई प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगा।